हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। हेलो, आप लोग बताइए क्या कर रहे हैं। देखिए मैं चिड़िया के घर में आई हूँ। फ़ोन आया था किसी का, कट गया भाई। हेलो, तो आप लोग बताइए कैसे हैं। मेरे ख्याल से अच्छे होंगे, स्वस्थ मत फिट होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो फिट रहिए, अपने अपने कामों में व्यस्त रहिए। तो देखिए अभी आज शनिवार है। आज जा रहे हैं खिचड़ी और चोखा और चना का घुगनी, नाश्ते में रोटी। नाश्ता पक गया है, अब खिचड़ी बनाएंगे। ये देखिए गेट बनाई है, थोड़ा गड़बड़ा गया है यहाँ पर, इसलिए इसको द्वारे पर टांग दूँ। देखिए अब नया गेट बन रहा है, नया गेट बना रही है प्रिया। जय माता जी के दर्शन करिए, माता रानी का साचे दरबार। बोलिए जय माता जी। देखिए देखिए गैस और आ गया, चूल्हा में पक रहा है। तो कौन कौन खाइएगा चना का घुगनी, कौन कौन खाइएगा। देखिएगा इस चना का घुगनी है। देखिए प्याज कली उली डाल के बनाई हूँ चना की घुगनी। देखिए कौन कौन खाइएगा ये। और रोटी या घुगनी अभी खाएंगे हम लोग। तो बताइए आप लोग क्या खा रहे हैं, अभी क्या नाश्ता कर रहे हैं। कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।